हिमाचल प्रदेश से एक वीडियो आया जो दिल को सीधा छू गया। बहुत खूबसूरत वीडियो है, आप भी देखेंगे, आपको अच्छा लगेगा। देखिए, इसमें एक क्यूट जेन अल्फा है, सोशल मीडिया पर ये जमकर वायरल हो रही है। क्या कह रही है जेन अल्फा, ये हमारी छोटी सी बच्ची, जरा सुनिए। आप लोग से मत, हेलो गाइस, हमको एक आदमी ना हमको ऐसे बोले, आप चाइनीज सीख के ऐसे बोले, मेरा वो इंडिया है, हम भी इंडिया है। आप लोग से मत बोलो, हम लोग इंडिया है। आप हम लोग को चाइनीज बोलने से हम बहुत गुस्से होते हैं, बहुत दुखी होते हैं। प्लीज हमको इससे मत बोलो, हम बहुत दुखी होगा। तो हमको इंडिया बोलो, इंडिया, हमको चाइनीज मत बोलो, हम बहुत दुखी लगते चाइनीज बोलने से। हमको इंडिया बोलो, हमको इंडियन बोलो, हमको चाइनीज मत बोलो, हम इंडिया है, हम इंडियन है, हमको दुख पहुंचता है, ये लड़की कह रही है। कितना बड़ा एक संदेश है इसमें। हालांकि इसी बीच आज एक दिलचस्प वीडियो देखने को मिला, जब सीजेपी कॉकरोच जनता पार्टी के संस्थापक महाराष्ट्र के एक स्कूल में पहुंचे। उन्होंने बच्चों से पूछा बैग कहां है, तो बच्चों ने बोला बैग उनके स्कूल में। अभिजीत का आरोप है कि बच्चे दूसरे स्कूल के थे, उन्हें जानबूझकर इस स्कूल में बिठा दिया गया। सुनते हैं। बैग कहां पर है बाकी लोगों के? हाँ, ये तो स्कूल तो है ना तुम्हारे स्कूल में, ये तुम्हारा स्कूल नहीं है। शाळेचं नाव काय? स्कूल कौन सा है? मराठी। हाँ, सोफिया मस्जिद के पास है। उधर क्या स्कूल है? उधर के स्कूल के बच्चे लाए। आप स्कूल के नहीं हो तो आपको यहाँ पर लाया कौन? बोलो बोलो, नाम बोलो, डरो मत, डरो मत। कौन लाया? बोलो, चॉकलेट चाहिए ना सबको? लेकिन इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और सीएम योगी मिशन जेनजी में जुट चुके हैं। कैसे, चलिए जरा जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले बात, हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पहल की बात करने जा रहे हैं। देखिए, जेनजी तक पहुंच बढ़ाने के लिए मोदी सरकार नया अभियान शुरू करने जा रही है। मोदी सरकार अपने मंत्रियों को युवाओं के बीच भेजने की तैयारी में है। हर दिन किसी एक केंद्रीय मंत्री को यूनिवर्सिटी में भेजने की योजना है। मंत्री वहां युवाओं से बातचीत करेंगे, संवाद करेंगे, उनकी चिंताओं पर चर्चा करेंगे और इसी के तहत देश के अलग अलग मुद्दों पर बच्चों की राय जानी जाएगी। और इसके अलावा छात्रों के लिए चलाई जा रही योजनाओं की भी जानकारी देंगे वो। सरकार के इस पहल का नाम वन डे वन यूनिवर्सिटी रखा गया है। शिक्षा मंत्री प्रहलाद जोशी, खेल मंत्री मनसुख मंडाविया अहम जिम्मेदारी संभालेंगे। और दूसरी तरफ मुख्यमंत्री उत्तर प्रदेश योगी आदित्यनाथ भी सख्त हैं। यूपी के अलग अलग हिस्सों में संस्थानों की अव्यवस्थाओं पर प्रदर्शन हुए। छात्रों के प्रोटेस्ट के बाद सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी कड़ा रुख अपनाया। शिक्षा व्यवस्था की निगरानी के लिए नोडल अधिकारी नियुक्त किए गए हैं और शिकायतों के बाद बुनियादी सुविधाओं को बेहतर करने का काम शुरू कर दिया गया है। सीएम योगी ने प्रदर्शन को गंभीरता से लेते हुए सख्त संदेश भी दिया है। छात्रों को आंदोलन के लिए मजबूर होने की स्थिति नहीं आनी चाहिए। जहां भी व्यवस्थात्मक कमियां सामने आए, व्यवस्थागत, उसका तत्काल समाधान हो और यह भी तय किया जाए कि इसके लिए कौन अधिकारी जिम्मेदार या जवाबदेह है। लेकिन यूपी में जेन अल्फा के प्रोटेस्ट पर विवाद थमने का नाम नहीं ले रहा है, तो सुनिए सियासतदानों को। उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी ताकत हमारी युवा शक्ति है। हमारा युवा प्रतिभावान है, परिश्रमी है, देश और समाज के लिए कुछ कर गुजरने की इच्छा शक्ति से भरपूर है। और जेन अल्फा लखनऊ में तमाम जगह पर अपने सवालों को लेकर सड़कों पर हैं। तो ये सरकार कर क्या रही थी 9 साल से? ये इतनी इंजन वाली सरकार क्या कर रही थी सरकार? इस सरकार ने अगर ध्यान दिया होता तो शायद इन बच्चों को पढ़ाई अच्छी मिल गई होती, ये भविष्य के बारे में चिंता कर रहे होते, इन्हें सड़कों पर नहीं बैठना पड़ता। देश के छात्र व नौजवान यानी कि जैन जी आदि भी अपनी अनेकों समस्याओं को लेकर बहुत ज़्यादा दुखी व चिंतित भी है, जिनको दूर कराने के लिए बीएसपी भी अपनी कार्यशैली के तहत चलकर हमेशा इनके साथ खड़ी रही है और अभी भी खड़ी है।
आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं बेहद दिलचस्प खबर की। खबर यह है कि कुत्तों ने स्कूल बंद करा दिया। जी हां, सही सुन रहे हैं, कुत्तों ने स्कूल बंद करा दिया। तो सबसे पहले बात करते हैं मध्य प्रदेश के खंडवा की। यहां आवारा कुत्तों पर विरोध दर्ज कराने एक युवक कुत्ता बनकर यानी उसकी वेशभूषा में कलेक्टर ऑफिस पहुंच गया और उस युवक के साथ नगर निगम में प्रतिपक्ष के नेता भी मौजूद थे। देखिए जरा, सुनिए। और हमारे डरा हुआ ही बहुत ज़्यादा डर गया है। वो खंडवा के लोग उसके पीछे पड़ गए हैं कि कौन है, उसकी पहचान पूछ रहे कौन है। ये एक ईमानदार डॉगी है। हमारे नाम से भ्रष्टाचार कर रहा है और हमारी नसबंदी के नाम पे भ्रष्टाचार कर रहा है और बदनाम इसमें हम लोग हो रहे हैं, जबकि हम लोग इतने वफादार और इतने ईमानदार जानवर हैं। तो मध्य प्रदेश खंडवा का वीडियो वायरल हुआ तो एक बार फिर आवारा कुत्तों पर बहस शुरू हो गई, छिड़ गई। इस बीच उत्तराखंड के चमोली से एक हैरान कर देने वाली खबर आई। यहाँ कुत्तों का आतंक ऐसा कि कई स्कूलों को 4 दिनों के लिए बंद कर दिया गया कुत्तों की वजह से। उत्तराखंड चमोली में आवारा कुत्ते लोगों पर और बच्चों पर अटैक कर रहे हैं, हमला कर रहे हैं, जिसकी वजह से प्रशासन को सभी स्कूल्स को ऑनलाइन करने का फैसला लेना पड़ा है। देखो, छोटी बच्ची को काट लिया, आप व्यवस्था करें। सरकार को हमारे नारायण ब्लॉक से बहुत खतरा हो गया। बच्चों के लिए कैसे स्कूल जाए, बच्चों को देखो कैसा हो गया। तो पूरा हाथ काट दिया उसके कुत्ते ने। इन कुत्तों को मार दो जल्दी से जल्दी। इधर उत्तर प्रदेश के बागपत में कुत्ते के काटने से एक युवक की मौत हो गई और कुत्ते ने 1 महीने पहले काट दिया था इस युवक को, लेकिन उस युवक ने रेबीज का इंजेक्शन नहीं लिया, परिणाम मौत। तो आइए अब देख लेते हैं कि कैसे शहर शहर आवारा कुत्तों का कहर है, कहां पर क्या हो रहा है। सबसे पहले उत्तराखंड चमोली। उत्तराखंड नारायण बगड़ इलाके में आवारा और पागल कुत्तों का आतंक चल रहा है इस वक्त। कुत्तों के खौफ में इलाके के 10 स्कूल्स अगले 4 दिनों तक बंद रहेंगे। आदेश है, पंचायत प्रमुख की शिकायत पर शिक्षा अधिकारी ने यह आदेश जारी किया है। वैसे बच्चे भले स्कूल नहीं जाएंगे, लेकिन ऑनलाइन पढ़ाई जारी रहेगी उनकी। इलाके के कई लोगों ने पागल कुत्तों के हमले की शिकायत की है। वन विभाग की टीम कुत्तों को पकड़ने के लिए अभियान चला रही है और बचाव के लिए खुद भी लोग हाथों में डंडा लेकर निकल रहे हैं घर से बाहर। उधर मध्य प्रदेश खंडवा, कुत्ते की वेशभूषा में एक युवक का वीडियो वायरल हो रहा है, जिसको दिखाया भी था आपको हमने। युवक कुत्तों के आतंक के विरोध में कलेक्टर ऑफिस जहां पहुंचा था। युवक के साथ नगर निगम के नेता प्रतिपक्ष दीपक राठौर मौजूद थे। उन्होंने आरोप लगाया कि कुत्तों की नसबंदी क्यों नहीं की जा रही है। विपक्ष ने इस मामले में राज्य पर भ्रष्टाचार के आरोप भी लगाए। नगर निगम ने इसे पब्लिसिटी स्टंट और गलत तरीका बताया। कमिश्नर ने कहा, पत्थर मारने पर कुत्ते बचाव में काट लेते हैं। बागपत, उत्तर प्रदेश, करीब 3 महीने पहले एक युवक को कुत्ते ने काट लिया। उस युवक ने रेबीज का इंजेक्शन नहीं लगवाया। 2 दिनों पहले अचानक युवक की तबीयत बिगड़ने लगी, वो अजीब हरकतें करने लगा, उसे रस्सी से बांधा गया। घरवाले उसे अस्पताल लेकर पहुंचे, लेकिन रास्ते में मौत हो गई। अब डर की वजह से गांव के 55 लोगों ने इंजेक्शन फटाफट फौरन लगवा लिए रेबीज वाले। झुंझुनू, राजस्थान, आवारा कुत्तों ने एक साथ 6 लोगों को अपना शिकार बना लिया। हमले में 4 बच्चे और 2 महिलाएं बुरी तरह से घायल हो गई। आवारा कुत्तों को लेकर शहर के लोगों में जबरदस्त आक्रोश है, नाराजगी है। आरोप है कि नगर परिषद की ओर से कोई कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है। आप सुनिए, खंडवा में युवक क्यों कुत्ते की वेशभूषा में कलेक्टर ऑफिस पहुंचा था। निगम की क्या जवाबदारी होगी? भोगता है कि नहीं भोगता है? काटता एक बार बताओ जरा से भैया, भोग जरा। तो आपको इंजेक्शन लगवाना चाहते हैं, ये नसबंदी कराना चाहते हैं, करा लोगे? हो जाए, नसबंदी हो चुकी है, फिर भी 6 बच्चों के पिता बन चुके हैं। खंडवा अच्छा, नगर निगम इंजेक्शन में नकली है। 3 कंपनियां टेंडर है और उस कंपनी पात्र नहीं है, उसको भी टेंडर दिए जा रही है। और अभी आप देखिए बदियाकरण